हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका गेट इट क्लियर चैनल पर। दोस्तों, आपके हिमाचल प्रदेश नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी की लेटेस्ट अपडेट आई है, तो आइए हम जल्दी से जान लेते हैं कि क्या महत्वपूर्ण बातें इस अपडेट में मेंशन की हुई हैं। ठीक है गाइस, देखो गाइस, यहाँ पर उनकी तरफ से एक नोटिस आया है जिसमें मेंशन किया हुआ है कि आपका जो क्लरिकल का एग्जाम जो कंडक्ट करवाया गया था उसका फिर उन्होंने रिजल्ट डिक्लेयर किया और वहां पर कैंडिडेट्स को जो है वो क्वालिफाई उन्होंने शो किया है रिटन एग्जामिनेशन में और शॉर्टलिस्टेड भी किया हुआ है टाइपिंग टेस्ट के लिए। इंग्लिश में उन्होंने स्पेसिफिकली मेंशन किया हुआ है। जो टाइपिंग टेस्ट है इंग्लिश में वो उनका शेड्यूल जो है वो उन्होंने जारी किया है, जो आपके करवाए जाएंगे 4 जुलाई टू 12 जुलाई 2022 तक। ठीक है गाइस, तो यहाँ पर उन्होंने बोला हुआ है कि यहाँ पर सीरियल नंबर के साथ डेट ऑफ टाइपिंग टेस्ट और रिपोर्टिंग टाइम मेंशन किया हुआ है। तो 1 टू 140 कैंडिडेट जो है उनका 4 जुलाई 2022 को 9 बजे होगा। और देन गाइस उसके बाद आपका जो है 5 जुलाई 6 7 8 9 9 10 को किसी का भी टाइप टेस्ट नहीं है और 11 12 को फिर आपका जो है वो टाइप टेस्ट उन्होंने रखा हुआ है और रिपोर्टिंग टाइम सबका 9 बजे ही है। तो ठीक है गाइस, यहाँ पर उन्होंने बोला है कि कैंडिडेट्स आर रिक्वायर्ड टू रिपोर्ट एंड अपीयर इन द टाइपिंग टेस्ट ऑन डेट एंड टाइम मेंशन इन देयर एडमिट कार्ड। गाइस, आपको एडमिट कार्ड भी जारी होंगे इसके रिगार्डिंग। तो कैंडिडेट्स को यहाँ पर नेक्स्ट में ये बोला है कि कैंडिडेट्स ने अपने एडमिट कार्ड डाउनलोड करने हैं। जो है इनका यूनिवर्सिटी के ऊपर ईआरपी पोर्टल है और आपने जो लिंक दे के रखा हुआ है यहाँ पर एडमिट कार्ड को डाउनलोड करने का, इस लिंक के पे जाके आपने अपना एडमिट कार्ड जो है वो डाउनलोड कर लेना है और इसकी स्टार्टिंग डेट जो है वो 24 जून 2022 है। तो उसके बाद आपने ये ट्राई कर लेना है और अपना एडमिट कार्ड जो है वो डाउनलोड कर लेना है। देखो गाइस, जैसे ही हम इस लिंक के ऊपर क्लिक करेंगे, ओपन लिंक आ जाएगा यहाँ पर। देखो गाइस, यहाँ पर आपको क्या करना पड़ेगा, अपना जो यूजर नेम वो डालना पड़ेगा, पासवर्ड डालना पड़ेगा और यहाँ से आपको लॉगिन करना पड़ेगा। फिर देन गाइस आप उसके बाद अपना एडमिट कार्ड जो है वो इसके लिए डाउनलोड कर पाएंगे। ठीक है गाइस, तो मैंने आपको बता दिया है कि लिंक कब से एक्टिवेट होगा। तो दोस्तों, ये थी बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण जानकारी आपके एचपीएनएलयू की तरफ से। दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छा और हेल्पफुल लगा हो तो आपने क्या करना है, गेट इट क्लियर चैनल को लाइक करना है, शेयर करना है एंड सब्सक्राइब करना है। थैंक यू, हैव अ गुड डे एंड ऑल द वेरी वेरी बेस्ट।